नबी अलैहिस्सलाम ने मुसलमान के ऊपर चंद हकूक रखे हैं। उन हकूक में से एक हक है, इज़ा आतासा अहदकुम, जब तुम में से कोई एक छींक ले, जिसको हम पंजाबी में निश मारना कहते हैं, छींक ले, तो जिसको छींक आई है उसके लिए लाजिम है कि वो छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस आदमी ने छींक लेने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहा, उसके पास अगर कोई भाई मौजूद है, उसने उसकी अल्हम्दुलिल्लाह सुन लिया है, वो उसको कहे यरहमुकल्लाह, अल्लाह तेरे ऊपर रहमत बरसाए। छींक वाले ने जब सुना कि दूसरे भाई ने मुझे दुआ दी है, अब छींक वाले के ऊपर लाजिम है दूसरे को कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम, अल्लाह तेरी रहनुमाई करे, तुझे हदायत दे और तेरे मामलात की इस्लाह करे। ये छींक से मुतल्लक है। छींक एक हो, छींकें मुसलसल हो, छींक एक हो मुसलसल हो। आज की तिब और साइंस हमें बतलाती है ये तबई तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से मोमन आदमी के लिए एक इनाम होता है छींक का आना। इसी वजह से छींक के बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ने वो इनाम दिया है, वो छींक दी है। कि छींक देने से बाज कहते हैं कि इंसान की रगों में कुछ क्लॉट से वो छोटे छोटे बारीक से फंसे होते हैं। जब इंसान छींक लेता है उसका पूरा जिस्म हरकत करता है, तो अंदर से वो क्लाट अल्लाह ताला जो खून में जर्रात हिले होते हैं या फंसे होते हैं, ऐसे क्लाट को, ऐसे जर्रात को अल्लाह ताला छींक लेने से फिर हिला देते हैं। तब बंदा कहता है कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। बाज कहते हैं कि जब आप और मैं छींक लेते हैं, छींक लेने से एक लम्हे तक इंसान के दिल की धड़कन बंद हो जाती है। अगर इस साइंसी नुक्ते को भी मान लें तो फौरी धड़कन बंद करके अल्लाह की जात चला देती है, तो हम कह देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए ये छींक तो है अल्लाह की तरफ से नेमत, जो मैं और आप अक्सर आ जाती है, ले लेते हैं, मगर शायद अक्सर भाइयों को ये खबर नहीं है कि छींक लेने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह, सुनने वाले को यह यरहमुकल्लाह और छींक लेने वाले को यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह बालकुम कहना चाहिए।